देख रही है, मेरा बाइक होंडा का साइन नया लिया है। अभी तक नंबर भी नहीं लगा। तो मैंने इस गाड़ी का साउंड डिप करना है मुझे। तो क्या करना चाहिए पहले? अब देख रही है यहाँ पे जो बल्ब लगा हुआ है, इसको खोलना है। खोल दिया, ये निकल आएगा सीट खोलने के बाद। ठीक है, फिर उसके बाद मैंने क्या किया, ये मैंने एक वॉल्यूम स्प्रे का एक बोतल लिया ऐसे, और ऐसे वायर से जोड़ के साइलेंसर पे लगा दिया। देख रहे हैं जैसे कि आप, ये देखिए, ये देखिए, लगा दिया। चलो देखते हैं मेरे पहले का साउंड कैसा था। चाबी ऑन किया हुआ है। अब देखते हैं ये लगाने के बाद कैसा होना था। लगा दिया, ये मैंने लगा दिया, ये लगा दिया मैंने। चलो अब देखते हैं।